तो गाइस ये एक हमारे पास टॉय कार है और गाइस इसके नीचे हमने ये बलून लगा दिया है। गाइस ये बन चुकी है हवा में चलने वाली कार। तो गाइस इस कार को चलाने के लिए हमने इस धागे का यूज किया है। ये आप धागा देख सकते हो, लगभग इसकी लेंथ है 30 फीट के आसपास। तो गाइस ये धागा यहाँ से क्रॉस करके वापस आ रहा है। और गाइस 2 धागे हमने इसलिए लगाए ताकि कार का बैलेंस खराब ना हो। तो ये आप गाड़ी देख सकते हो, बिल्कुल एकदम अद्भुत लग रही है। तो गाइस चलते हैं, इसको लॉन्च करते हैं और देखते हैं ये कितनी दूर जा पाती है। गाइस गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए इस चाबी को घुमाना होगा यहाँ से। तो गाइस अब इसको हम लॉन्च करने वाले हैं। 3, 2, 1 गो। गजब बेइज्जती है। तो हमारा ट्रॉला था उसको हमने हटा दिया क्योंकि फर्स्ट में ये गाड़ी यहीं पे रुक गई थी। तो अब देखते हैं कितनी दूर जा पाती है। 3, 2, 1 गो। तो गाइस आप देख सकते हो लगभग हमारी 10 फीट आ चुकी है गाड़ी। वहां से लेके यहाँ तक लगभग 10 फीट होगा ये। तो एक बार और ट्राई करते हैं, वापस लेके चलते हैं गाड़ी को और देखते हैं ये वहां तक पहुंच पाती है या नहीं। थ्री, 2, 1 गो। तो गाइस यहाँ तक आ चुकी है लगभग। अब की बार भी उतनी ही आई है। और गाइस इसका बैलेंस खराब हो जाता है, शायद इस वजह से ये ज़्यादा दूर नहीं जा पा रही है। तो वापस से ट्राई करते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं हमने बलून को चेंज कर दिया है और इससे देखते हैं इससे कितनी दूर जा पाती है। लगभग उस बलून से लगभग 10 फीट के आसपास जा पा रही थी। तो अब 3, 2, 1 गो। तो गाइस आप देख सकते हो लगभग इससे भी हमारी गाड़ी इतनी दूर आ पाई है। वहां से आप देख सकते हो लगभग 8 से 10 फीट के आसपास होगा। तो गाइस एक बार और ट्राई कर लेते हैं। 3, 2, 1 गो गो। तो गाइस अब की बार भी उससे भी कम दूरी पे ये आ पाई है, यहीं पे रुक गई है। तो गाइस हमने लगभग वहां तक लगाया था धागा, लेकिन ये इसने आधी दूरी भी तय नहीं की है। तो गाइस कैसी लगी ये हमारी हवा में चलने वाली कार। तो गाइस इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में।